ये 2.8 है। मैं जिशु, ये पिजारो 2.8 है। ये हुसेल साउंड आ रहा है। कस्टमर का कंप्लेन है हुसेल साउंड का, ठीक है। मैं चेक किया तो देख रहा हूँ, तो ये 4 नंबर है, ये ओके है। ये 3 नंबर में देख सकते हो लीक हो रहा है, इसलिए हुसेल साउंड आ रहा है, देख सकते हो। ये भी 2 नंबर में भी आ रहा है, लेकिन आप 1 नंबर में नहीं आ रहा है, 2 नंबर में आ रहा है, देख सकते हो। ये जो स्प्रेड हुआ ना धुआं, इधर से हुसेल साउंड आ रहा है। ये देख सकते हो, इधर से स्प्रेड हुआ, इधर हुसेल साउंड है। इधर से देखो स्मोक लीक हो रहा है, वही हुसेल साउंड आ रहा है, ठीक है। अब चेक किया तो हम लोग ये प्रॉब्लम मिला। अभी इसका पैकिंग का प्रॉब्लम है, हम लोग पैकिंग डालेंगे। कभी भी हुसेल साउंड आएगा तो आप लोग टार्बो ने पहले ये जस्ट इंगलेट खोल के चेक करना। ये पिजारो है 2.8 है, मित्सुबिशी कंपनी का है, तो इसलिए ये से भी चेक करना। पहले ये से भी चेक करके बाद में टार्बो, सेम टार्बो का जैसा साउंड आ रहा है, लेकिन ये टार्बो डाल के भी सॉल्ट आउट नहीं होता था। लेकिन हम लोग ये एडजस्ट खोल के देखा तो पूरा लीक हो रहा है। ये लीक नहीं हो रहा है, ये देख सकते हो, इधर से लीक हो रहा है। अच्छे से दिखाता हूँ, इधर से लीक हो रहा है, इधर से लीक हो रहा है, ये देखो इधर से लीक हो रहा है, ठीक है। ये छोटा सा वीडियो है। थैंक यू फॉर वॉच।